एक और नहीं हुई एकदम अवतार में कार रेसिंग में रॉकेट की जैसा उड़ाते हुए सीधा ठोक दिया यार बिल्डिंग के आसपास से टक्कर लेती हुई सीधा यहाँ से उड़ गया और उड़ते उड़ते इसी तरह करते हुए रोड पे रोकते हुए सीधा यहाँ से उड़ा के स्लो मोशन में ठोक के सीधा उड़ गया और यहाँ से एकदम रॉकेट हुए जाते हुए सीधा यहाँ से लहराते हुए इसी तरह करते हुए सीधा रफ्तार में ठोकते हुए सीधा यहाँ से फिर उड़ गया और फिर यहाँ से उड़ा दिया और यहाँ से रोकते हुए सीधा निकलते हुए फिर इसे एकदम उड़ाते हुए दोनों कार को रेडी लेते हुए सीधा जाके यहाँ से फिनिश।